देवरानी बर्तन बंटवारा। जूनागढ़ नाम के गांव में सरिता और प्रताप नाम के पति पत्नी रहते थे। उनका एक बेटा था लक्की। उन्होंने लक्की की शादी अनु नाम की लड़की से कर दी। अनु धनवान की बेटी थी और दूर की रिश्तेदार थी, इसीलिए वो सरिता की एक नहीं सुनती थी। सरिता ने कई बार अपने बेटे से शिकायत की, लेकिन बेटे ने माँ की बात को अनसुनी कर दी। एक दिन सरिता ने अनु के माँ बाप को बुलाया। सरिता उनसे, देखिए भाई साहब, मैं आपके बेटी को और बर्दाश्त नहीं कर सकती, आप अपनी बेटी को ले जाएं यहाँ से। तब अनु की माँ राधिका, देखिए समदन जी, यूँ छोटी छोटी बातों को हम बढ़ाएंगे तो इस दुनिया में कोई भी खुश नहीं रहेगा, बस सब एक दूसरे से लड़ते ही रहेंगे। तब अनु, लेकिन मैं घर छोड़ के क्यों जाऊँ? इस घर पे माँ जी का जितना अधिकार है मेरा भी उतना ही अधिकार है। अगर बात को बढ़ाया तो मैं सबके खिलाफ पुलिस कंप्लेन कर दूंगी। हाँ, मैं इस परिवार के किसी सदस्य को नहीं छोड़ूंगी। जरूरत पड़ी तो मैं अपने माँ बाप के खिलाफ भी केस करूंगी, ये कह के कि उन्होंने जबरदस्ती मेरी शादी इस परिवार में करा दी। मैं वैसे ही सरफिरी हूँ। तब राधिका, समदन जी, अब बात मेरे हाथ से निकल चुकी है। वैसे ये सरफिरी है, पता नहीं ये क्या कर बैठे। आप मेरी बात मानो तो दोनों अलग हो जाओ। पूरा परिवार जेल में बैठे, इससे अच्छा तो ये है कि सब एक ही घर में बैठे और अलग अलग रहे। यूं कहकर चली गई। इस तरह सास और बहू घर के सामान का बंटवारा करने लगे। दोनों बैठकर घर के कुकर से लेकर चाय के चमचे, कटोरी, बर्तन, ग्लास सब का बंटवारा करने लगे। फिर थोड़ी देर बाद अनु ने कारपेंटर को बुलवाया और घर के फर्नीचर को आधा आधा काटने को कहा। ये बात सुनकर ससुर डर गया। उसने कहा, अनु बेटा, ये फर्नीचर तुम ही रख लो। बाद में सरिता अपनी बहू से, देखा, फर्नीचर छोड़ दिया, इसका मतलब ये नहीं कि मैं अपने बेटे को छोड़ दूंगी। उसका रिश्ता सिर्फ तुम्हारे साथ नहीं मेरे साथ भी है, इसीलिए एक हफ्ता वो तुम्हारे पास आकर खाएगा, एक हफ्ता वो मेरे पास आकर खाएगा। तब अनु ने ओके, नो प्रॉब्लम, यूं कहा। उस दिन से अनु अपने पति के लिए एक हफ्ता खाना बनाने लगी और अगला हफ्ता लकी अपने माँ बाप के साथ खाना खाता था। तब अनु ऑनलाइन बिरयानी ऑर्डर करती थी और मजे से खाती थी। ये देखकर सरिता को बहुत गुस्सा आता था। यूं कई दिन बीत गए। एक दिन सरिता और उसके पति तीर्थ यात्रा के लिए घर से बाहर निकले। लकी घर में खाने के लिए आया। लकी से अनु, ये क्या, ये हफ्ता तो तुम्हें तुम्हारे माँ बाप के पास जाकर खाना है ना। अब अगर वो तीर्थ यात्रा में निकल गए तो उनके बेटे को खाना कौन खिलाएगा? है, तीर्थ यात्रा पे निकल गई, अपने बेटे की खाने के बारे में बिल्कुल ख्याल नहीं रखा। है, कैसी माँ है ये? तब लकी, अरे भगवान, तुम नहीं खिलाओगी तो क्या हो गया, मैं ऑनलाइन में खाना ऑर्डर करके खाऊंगा। तब अनु, ये सब नहीं चलेगा, ना तुम ऑनलाइन पे खाना ऑर्डर करोगे ना बाहर होटल में जाकर खाओगे, समझे? बस तुम्हारी माँ को ही खाना बनाना होगा और तुम वही खाओगे जो तुम्हारी माँ बना कर देगी। चाहो तो अपनी माँ को बुला लो, आकर खाना बनाएगी। बस बंटवारा मतलब बंटवारा, मैं बिल्कुल नहीं मानूंगी, कह देती हूँ। हाँ। लकी घर से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था, तभी अनु ने उसे पकड़कर खींचा, 2 थप्पड़ मारा और घर के कमरे के अंदर बंद करके ताला लगा दिया। तब शाम तक लकी ने बिल्कुल खाना नहीं खाया। तब उसने अपने माँ को फोन किया। इस तरह उसके माँ बाप तुरंत घर लौट गए। घर आकर सरिता अनु से, तेरी ये हिम्मत कि तूने मेरे बेटे को खाना नहीं खिलाया और उसे कमरे में बंद कर दिया। तब अनु, अगर बेटे से इतना ही प्यार है तो घर में रहो और खाना पका कर खिलाओ, लेकिन मेरे साथ ये चालाकी ना करना। हाँ, और हाँ, मेरे सामने ऊंची आवाज में बात न करना, वरना मेरा दिमाग फिर जाता है। तब प्रताप अपनी पत्नी से, देखो भगवान, भाई तुम्हारी बहू भी बिल्कुल तुम्हारी जैसी है। लगता है इसने अपने सारे रिश्तेदारों से तुम्हारे बारे में खूब पता लगाया। वैसे उनकी शादी नई नई हुई है, हमें उनके बीच नहीं पड़ना चाहिए। तुम चुपचाप वहाँ से खिसक जाओ और समझौता कर लो। उनकी परेशानी है वो खुद झेलेंगे, कम से कम हम दोनों तो आराम से रह सकते हैं। क्यों भगवान, क्या कहती हो? तब हार मानकर सरिता, देखो, तुम्हारे पति से मेरा कोई लेना देना नहीं है, अब तुम ही संभालो उसे। यूं कहा तो अनु मान गई। तब अनु खुश हुई और अपने पति को बाहर बुलाया और उसे खाना खिलाया। तब सरिता और प्रताप तीर्थ यात्रा के लिए निकल गए।